एक धधकता हुआ ज्वालामुखी और उसके मुहाने पर बैठे 700 साल पुराने गणपति। क्या है इस मूर्ति का रहस्य जो आज तक कोई नहीं समझ पाया? ये नजारा है इंडोनेशिया के माउंट ब्रोमो का, एक एक्टिव ज्वालामुखी जो कभी भी फट सकता है और यहीं 2329 मीटर की ऊंचाई पर सदियों से अकेले विराजमान है। विघ्नहर्ता गणेश। इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा मुस्लिम देश है, फिर यहाँ ये मूर्ति क्यों? यहाँ के लोग, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, मानते हैं कि ये गणेश जी ही इस ज्वालामुखी के रक्षक हैं। वो इस ज्वालामुखी के गुस्से को शांत रखते हैं और नीचे बसे गांवों की रक्षा करते हैं। हर साल हजारों लोग यहाँ सिर्फ इस मूर्ति के दर्शन और इसकी रहस्यमयी शक्ति को महसूस करने आते हैं। ज्वालामुखी की राख और धुएं के बीच ये मूर्ति आज भी बिना किसी नुकसान के खड़ी है, जैसे कोई चमत्कार हो। अगर आपको भी गणपति की शक्ति पर विश्वास है तो कमेंट्स में गणपति बप्पा मोरया